छींक क्यों आती है? छींक को अंग्रेजी में स्नीज कहते हैं। हमारी नाक में छोटे छोटे बाल होते हैं। ये अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बड़ी नेमत है। ये ऐसे ही हैं जैसे फिल्टर में एक बारीक जाली होती है। ये बाल उसका काम करते हैं। जैसे ही कोई चीज अंदर जाती है तो हमारे दिमाग को सिग्नल मिलता है और वो हरकत में आकर फेफड़ों को पैगाम देता है कि नाक में कोई चीज दाखिल हो गई है। फौरन जोर से हवा नाक के जरिए खारिज करो और फेफड़े हरकत में आ जाते हैं, जिसकी वजह से छींक आती है और अंदर जाने वाली चीज बाहर निकल जाती है। छींक को रोकना नहीं चाहिए, इससे दिमाग की शरियानों और जिस्म पर दबाव पड़ता है और ये सेहत के लिए नुकसानदेह होता है।